राजस्थान से हैं राधेश्याम जी, स्वागत है आपका। नमस्कार जी। नमस्कार सर। हकीम साहब नमस्कार। राधेश्याम जी, स्वागत आपका। जय हिंद। जय हिंद सर। सर मैं आपका जो एक नुस्खा बताया था वो ले रहा हूँ। ये जो 6 आइटम बताए थे, घरेलू धनिया, जीरा, सौंफ, सौंठ, तो उसको लेने के बाद ऐसे थकावट महसूस करता हूँ, क्या उसी से है या ऐसे कोई और कारण? और दूसरा सवाल ये है कि जो लिसोड़ा, ऊना और अलसी, पीपल ये मिला के एक बनाया था वो अपना इसके लिए सर्दी जुकाम वगैरह के लिए, तो उसमें मैंने गलती से आंवला भी मिला दिया, तो इसमें कोई गड़बड़ है या ठीक चलेगा? ठीक है, गलती से मिला दिया मैंने। ठीक है, ठीक है। हाँ, देखिए, वो नुस्खा जो जिससे आपको थकावट होती है, नुस्खे की वजह से नहीं है, और ये सुकून देने वाला नुस्खा है। सुकून मिलता है, लेकिन थकन कम नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा एनर्जी आनी चाहिए। थोड़ा कम ज़्यादा करके देख सकते हैं आप इसे। और जिसमें आपने आंवला मिला दिया है, तो उसमें 10%, यानी जैसे 30 ग्राम आप पीपले मिलाते हैं तो 40 ग्राम पीपले मिला लीजिए, तो फिर जो आंवले की ठंडक है वो ख़त्म हो जाएगी। फिर आप उसे इस्तेमाल करें। मुझे उम्मीद है कि इससे भी आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।